साउंड इफेक्ट ये एक ऐसा चीज़ है, ये हमारा वीडियो पे नहीं रहा तो हमारा वीडियो फीका फीका लगता है। और जैसे ही वीडियो में साउंड इफेक्ट ऐड होता है, सच में हमारा वीडियो में चांद चांद लगा देता है, कुछ इस टाइप से। तो हम आप लोगों का ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे पता है आप लोगों का एक एक सेकंड कितना कीमती है। तो मैं वो सारे साउंड इफेक्ट सुना देता हूँ जो एल्गो, डेकोडिंग वाईटी और ग्रो वाईटी अपने वीडियो में यूज करता है। पहले तुम लोग साउंड इफेक्ट सुनो, उसके बाद डाउनलोड प्रोसेस दिखाता हूँ। ओके तो गाइस, आप लोग सभी साउंड इफेक्ट सुन लिए हो, तो अब मैं बताता हूँ साउंड इफेक्ट को कहाँ से डाउनलोड करना है। पहले तुम लोग टेलीग्राम चैनल पे जाके ज्वाइन हो जाना, उसके बाद वहाँ से डाउनलोड कर लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे दिया हुआ है।